यू हैव ओ इंटरेस्टिंग क्लियर केस नहीं है, ग्रे कलर की केस है और वो जो कैमरा कटआउट है बहुत ही बड़ा है। पोको वी एसोसिएट दैट विद पोको। फिर डॉक्यूमेंटेशन है एंड द फोन वेरी नाइस। चलिए देखते हैं फोन के पास तो देखेंगे, लेकिन 67 वॉट का मोटा USB टाइप A टू टाइप C चार्जर आता है दोस्तों, नॉट बैड। एंड ऑब्वियसली USB टाइप A टू टाइप C चार्जिंग केबल। या दैट्स अबाउट इट इन द फोन। लेट्स कीप दिस असाइड। अब देखते हैं फोन के पास। ऑलराइट। ओहो, look at this color, ग्रे, लाइट ग्रे कलर है। जनरली दोस्तों इनमें 4 व्हीलर्स नए आजकल आए हुए हैं। आई थिंक ग्रे जो है ना, ये बहुत अच्छा कलर लग रहा है। दिस लुक्स सोफिस्टिकेटेड। ये ब्लैक और ग्रे जो है वैसे ये ग्लास बैग जैसे लग रहा है, शाइनी है, ग्लॉसी है, बट दिस इज पॉलीकार्बोनेट, इट्स नॉट ग्लास।